हाय फ्रेंड्स, आज मेरे पास है मैकबुक एयर A1466 नॉट बूटिंग इशू है। ऑन करने के बाद फोल्डर विथ क्वेश्चन सिंबल आ रहा है। नॉर्मली ये सॉफ्टवेयर उड़ गया तो भी आने के चांसेस है, बट ये सिस्टम ऑलरेडी डायग्नोसिस किया हुआ है मैंने। हार्डवेयर रिलेटेड इशू है। SSD का जो कनेक्टर है डायोड मोड पे चेक करना है सारा कनेक्शन में वैल्यूज आ रहा है कि नहीं। जो कनेक्टर में सारा वैल्यूज बराबर आ रहा है। नेक्स्ट जो स्टेप है, मदरबोर्ड ऑन करके चेक करना है वोल्टेज प्रॉपर पहुंच रहा है कि नहीं, चेक करना है। देखो फ्रेंड्स, कनेक्टर का 8 वाला कनेक्शन हम लोग को नहीं मिल रहा था। उसमें SSD रीसेट लाइन है, उसका 3.4 वोल्टेज उधर पहुंचना चाहिए, तो वोल्टेज आ ही नहीं रहा है। ये आईसी से डायरेक्ट 3.4 वोल्टेज कनेक्टर में पहुंचता है। चलो फ्रेंड्स, ये आईसी ऑलरेडी डैमेज है, जो वो आईसी हम लोग को चेंज करना है। आईसी रिप्लेस होने के बाद SSD का रीसेट लाइन चेक करना है, उधर जो 3.4 वोल्टेज प्रॉपर पहुंच रहा है कि नहीं। देखो फ्रेंड्स, मैकबुक एयर बूट हो चुका है।